Hello everyone, welcome to this session of Testbook Super Coaching. This is me, Tulika, your UGC NET Paper 1 faculty, and these are the timings of my free live session on YouTube and Testbook app. Learners, do like the session as a mark of your attendance, share it with your friends, and don't forget to subscribe to our channel. Agar aap Testbook Super Coaching platform par naye hain, to hamare channel ko subscribe zarur se kar lijiye, so that you don't miss out on any important updates with regard to UGC NET and related exams. Learners, if you are getting yourselves enrolled in any of the subscription-based courses, you can use my faculty code TULIKAR for an additional 25% discount. So learners, we have been there to help you clear your UGC NET exam, or hum UGC NET GRF December 2023 ki taiyari aapki kara rahe hain, and we have India's top faculties in various subjects, so do attend their sessions as per their timing, as per your subjects. Don't miss any of the sessions. Learners, do join my Telegram group, जहां हम आपको सभी important updates, sessions के link and many other things are being shared. So don't forget to join my Telegram channel. आपको करना है सिर्फ इस code को scan and you'll be able to join my Telegram group. So learners, we are going to discuss a very important topic today, that is mass media theories. ये आज का जो session मैंने plan किया है, that is a theory session, and it is basically a link to our unit 4, that is communication. Communication में हमें mass media के बारे में पढ़ना है, और mass media के थ्योरीज पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं. सो कई बार हम इस क्वेश्चंस को जब सॉल्व करते हैं तो थ्योरी उसके पीछे क्या है वो हमें समझ नहीं आती है. तो आज का ये सेशन इज स्पेसिफिकली डिजाइंड कीपिंग इन माइंड कि आपको मास मीडिया का कंसेप्ट बता दिया जाए, टाइप्स ऑफ मास मीडिया बता दिया जाए, और उससे रिलेटेड थ्योरीज बता दी जाए. आई होप दिस सेशन इज गोइंग टू बी इंफॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग फॉर ऑल ऑफ यू. बट बिफोर, एज ऑलवेज, वी स्टार्ट द सेशन, अ स्मॉल डोज ऑफ मोटिवेशन. Never let the fear of striking out stop you from playing the game. कई बार ऐसा होता है, when we are about to start off something, there is a fear, but don't let that fear overtake your excitement, overtake your thrill. So ये fear को जब तक हम overcome नहीं करेंगे, हम game खेल ही नहीं सकते हैं, चाहे वो exam हो, चाहे real life के कोई भी instances हो. So always try to overcome this fear and play the game. So on this note, we are going to start our session. But before we move ahead, do like, share and subscribe to our channel. So, जैसे कि मैंने आपको बताया, आज के इस session में we are going to talk about various categories of mass media. राइट, सो मास मीडिया को जनरली हम ब्रॉडली किन किन कैटेगरीज में कैटेगराइज करते हैं. सो सबसे जो पहली कैटेगरी होती है वो होती है ट्रेडिशनल मीडिया. सो ट्रेडिशनल मीडिया में क्या आता है, पारंपरिक मीडिया में हमारी सभी कन्वेंशनल मीडिया आ जाती है, जो कि ओल्डेस्ट आर्ट, पुराना आर्ट फॉर्म्स हो गया, म्यूजिक, डांस, जिसको हम जनरली फोक सॉन्ग, फोक डांस की कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं, जो कि हमारी कंट्री में एग्जिस्ट कर रही है. And it has been passed on from one generation to another generation. यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक चलती आ रही है. So इन सभी को हम categorize करते हैं as traditional media या पारंपरिक media. So हर country में अपना ancient art forms होता है, और इस art form को माना जाता है एक माध्यम. It is considered a medium to communicate as they not only inform but also spread knowledge through an oral form of communication. So जितनी भी किसी भी country की rich heritage होती है उसको मीडिया के फॉर्म में कम्युनिकेट किया जाता है. ये ना कि केवल इंफॉर्मेशन, नॉलेज को पास ऑन करने के लिए यूज किया जाता है, इसका जनरल जो स्प्रेड होता है वो ओरल फॉर्म में होता है. राइट, तो ज्यादातर हम मौखिक रूप के संचार से हम ये सभी चीजों को स्प्रेड करते हैं. इसका जो कंटेंट होता है ट्रेडिशनल मीडिया या कन्वेंशनल मीडिया का, पारंपरिक मीडिया का जो कल सामग्री होती है वो बहुत ही सिंपल होती है, और बहुत आसान होता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास ऑन करना. कई बार आप कुछ ऐसे एरियाज में जाते होंगे जहां आपको वहां के फोक डांसेस, फोक सॉन्ग सुनने का मौका मिलता होगा, जो कि चली पीढ़ी दर पीढ़ी चले आ रहे हैं. ये सभी हमारा पारंपरिक मीडिया या ट्रेडिशनल मीडिया को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं. ज्यादातर जब ये परफॉर्मेंसेस चल रहे होते हैं तो जो परफॉर्मर होते हैं और ऑडियंस होते हैं वो उन एक दूसरे को जानते हैं, जो रेगुलर केस में है. आप एज अ स्पेक्टेटर जरूर देख सकते हैं, बट अगर वो एक ग्रुप बना के इस तरह का कुछ भी प्ले कर रहे हैं, सॉन्ग्स गा रहे हैं या डांस कर रहे हैं, तो इसमें जनरली परफॉर्मर और ऑडियंस नो ईच अदर. सो फोक डांसेस और फोक सॉन्ग्स जनरली हमारे पारंपरिक मीडिया या ट्रेडिशनल मीडिया की कैटेगरी में आते हैं, एंड दे आर पास्ड ऑन फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर.
अनदर कैटेगरी ऑफ मीडिया, टाइप ऑफ मीडिया इज प्रिंट मीडिया. सो प्रिंट मीडिया की शुरुआत किसने की थी? इसे डेवलप किया था जोहान्स गुटेनबर्ग में इन 15th सेंचुरी इन यूरोप. सो इसकी शुरुआत गुटेनबर्ग ने यूरोप में की थी 15th सेंचुरी में. और प्रिंट मीडिया ने काफ़ी हद तक इन्फ्लुएंस किया है मास मीडिया, यानी कि प्रिंट मीडिया आने के बाद एक्चुअली हमें मास मीडिया का सही डायमेंशन देखने को मिला है. अब प्रिंट मीडिया में क्या क्या चीज़ें आती हैं? प्रिंट मीडिया में आता है न्यूज़पेपर, मैगजीन्स और पीरियोडिकल्स, बुक्स. दीज ऑल कम इन टू प्रिंट मीडिया. अनदर कैटेगरी ऑफ लिटिल मोर मॉडिफाइड और न्यू फॉर्म ऑफ मीडिया इज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. ये सब इवोल्यूशन के हिसाब से भी हम इसको इसी तरह से कैटेगराइज कर सकते हैं. सो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आ गया हमारा टेलीविजन, रेडियो, सिनेमा, ये सभी हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की कैटेगरी में आते हैं. इसके बाद आता है हमारा मॉडर्न डे मीडिया, न्यू मीडिया, या जिसको हम डिजिटल मीडिया भी कहते हैं. सो द इन्वेंशन ऑफ इंटरनेट वॉट एक्चुअली प्लेड अ बिग रोल. ये न्यू मीडिया या मॉडर्न डे मीडिया के आने के पीछे सबसे बड़ा रोल था इंटरनेट का. सो 1990s के बाद से पहले कंप्यूटर आए और उसके बाद जब इंटरनेट आया तो न्यू मीडिया वॉज बॉर्न. सो द इन्वेंशन ऑफ इंटरनेट एंड वर्ल्ड वाइड वेब opened up several avenues for mass communication, which included emails, websites, podcasts, blogging, social networking sites like Twitter, Instagram, etc. Social networking sites emerged in 1990s and are connecting the whole world. So, agar hum naveen media ya aadhunik media ki baat kare, to internet aur world wide web ne bahut isko manifold growth di hai. Aur 1990 ke baad se itne sare social media platforms aa gaye hain ki now world is a The entire world is a small village. People know each other. So, चाहे वो emails के माध्यम से, websites, podcasts, blogging के माध्यम से, हम सभी एक दूसरे से connected हैं. तो ये जो present day media है, इसे हम new media या modern day media कहते हैं. So learners, जो भी इस session को देख रहे हैं, quickly like, share and subscribe our session so that we can continue telling you more about it. As we said, we are going to discuss about the theories. But before that, I would like to tell you, हमारे single subscription based courses में आपको मिलते हैं video courses, mock tests, study notes and live classes by the experts. So what is the influence of mass media on society? क्या ये मास मीडिया हमारी सोसाइटी पे किसी भी तरह का इन्फ्लुएंस डालते हैं? इसी के ऊपर आधारित है हमारी थ्योरीज ऑफ मास मीडिया. सो थ्योरीज कब बनती है? जब किसी एरा में कुछ लोगों की कुछ थॉट प्रोसेस होते हैं, दे कम फ्रॉम अ स्कूल ऑफ थॉट, दे डिवाइस अ थ्योरी, राइट? तो इसी तरह से मास मीडिया के इन्फ्लुएंस को सोसाइटी पर किस तरह से स्टडी करना है, इस पे भी हमारे पास तीन थ्योरीज हैं जो कि अलग अलग टाइम्स में, अलग अलग एराज में सोशियोलॉजिस्ट और मीडिया इंथुजियास्ट ने बताया है इन ऑर्डर टू एक्सप्लेन द रिलेशनशिप बिटवीन मीडिया एंड सोसाइटी. सो मीडिया की अपनी ग्रामर होती है. मीडिया और सोसाइटी से रिलेटेड जो इन थ्योरीज हैं उसको हम आज डिस्कस करेंगे. सबसे पहले आती है हमारी लिमिटेड इफेक्ट्स थ्योरी, यानी सीमित प्रभाव सिद्धांत. ये थ्योरी का मानना है, दिस थ्योरी बिलीव्स दैट द मीडिया हैज एन इनसिग्निफिकेंट रोल एज पीपल यूजुअली रीड एंड वॉच स्टफ बेस्ड ऑन देयर बिलीफ सिस्टम, प्रायर एक्सपीरियंस एंड नॉलेज. तो इस सिद्धांत का मानना है कि मीडिया की एक महत्वपूर्ण भूमिका है क्योंकि लोग सामान्य तौर पर अपने विश्वास प्रणाली, पूर्व अनुभव और ज्ञान के आधार पर सामग्री को पढ़ते और देखते हैं. सो इन एक बहुत बहुत सिग्निफिकेंट तो नहीं, बहुत महत्वपूर्ण नहीं कहेंगे, इनसिग्निफिकेंट रोल है, क्योंकि अगर हमें कुछ बताया जाएगा तो हम पढ़ेंगे वही, देखेंगे वही जो कि हमारे बिलीफ सिस्टम को सपोर्ट करता है, जो कि हमारे एक्सपीरियंस के ऊपर आधारित है और जो हमारी नॉलेज के साथ अलाइंड है. सो कुछ हद तक हम कह सकते हैं कि इट प्लेस अ रोल विच इज नॉट दैट इम्पॉर्टेंट, बट हम अपने बिलीफ सिस्टम के हिसाब से ही चीजों को देखना, पढ़ना, सुनना पसंद करते हैं. इस थ्योरी को टेस्ट किया गया था 1950s के बैकड्रॉप में. उस समय हमारे पास मीडिया के बहुत कम ऑप्शन हुआ करते थे. तो मीडिया का एक इन्फ्लुएंस तो है, एक इम्पॉर्टेंस है, बट इतना ज्यादा नहीं है क्योंकि हम अपने बिलीफ सिस्टम को ज्यादा सुपीरियर कंसिडर करते हैं और जो भी मीडिया हमें दिखाएगा वो हम नहीं देखेंगे, हम वही देखेंगे, वही रीड करेंगे जो
हमारे एक्सपीरियंस, नॉलेज और बिलीफ सिस्टम के अकॉर्डिंग होगा। और जैसे मैंने कहा, लिमिटेड इफेक्ट थ्योरी 1950s की बात करती है, जहाँ पे हमारे पास बहुत कम मीडिया ऑप्शन हुआ करते थे। दूसरी थ्योरी जो इसी लाइन में आती है, दैट इज क्लास डोमिनेंट थ्योरी। तो इस थ्योरी का सजेस्ट करना है कि मीडिया जो है वो प्रोजेक्ट करती है ओपिनियन एंड व्यूज ऑफ द डोमिनेंट क्लास ऑफ द सोसाइटी। एज वी ऑल नो, हमारी जो सोसाइटी है दैट इज स्ट्रेटिफाइड, दैट इज इनटू स्ट्रेटास, दैट इज इनटू सेगमेंट्स, एंड वी हैव अ सेगमेंट, अ स्पेसिफिक सेगमेंट विच इज नोन एज द डोमिनेंट क्लास, जो हो सकते हैं हमारे एलीट क्लास है, एक्सट्रीमली रिच बिजनेस पीपल, रिच वेरी इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिशियन, और एंड इवन एट टाइम्स ब्यूरोक्रेट्स। सो क्लास डोमिनेंट थ्योरी का ये मानना है कि मीडिया प्रोजेक्ट करती है ओपिनियंस एंड व्यूज ऑफ द डोमिनेंट क्लास ऑफ द सोसाइटी, सो द मैसेजेस डिसेमिनेटेड आर ह्यूजली कंट्रोल्ड बाय द डोमिनेंट ग्रुप और द एलीट क्लास। यानी मीडिया वही चीज दिखाती है जो कि इस डोमिनेंट क्लास से कंट्रोल्ड रहता है। तो मीडिया में वही हमें देखने को मिलता है, वही इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट होता है, वही इंफॉर्मेशन स्प्रेड होता है जो कि ये एलीट क्लास कंट्रोल करके रखता है, जो एलीट क्लास दिखाना चाहता है, जिसको हम या तो पॉलिटिक या इकोनॉमिक एलीट कह सकते हैं। तो काफी हद तक इन्हें नियंत्रित करके रखा जाता है, ये मानना है हमारी क्लास डोमिनेंट थ्योरी का। This happens along with the corporate mergers of media houses. तो बहुत सारे media houses के corporate mergers भी रहे हैं। इसकी वजह से भी जो हमारे economic elite है, they are governing how and what has to be shown to the public. So media becomes more of a consumerism than information. So ideally media का जो role है, जो in जो उनसे expect किया जाता है, function है, that basically talks about providing information, educating and then entertainment. But nowadays, media has become more of a consumerism than information. Modern advertising is an example of such an influence. आज के समय में जो भी हम एडवर्टाइजमेंट्स देखते हैं वो भी इसी तरह के इन्फ्लुएंस के ऊपर आधारित है। दिस मेक्स द रिलेशनशिप बिटवीन मास मीडिया एंड सोसाइटी अ कॉम्प्लेक्स वेब ऑफ इकोनॉमिक रिलेशनशिप्स। सो ये क्वेश्चन इस बार पूछा गया था। सो ये क्लास डोमिनेंट थ्योरी का मानना है कि ये जो आज का दौर है, जो एडवर्टाइजमेंट्स चलते हैं, वो ये सभी कुछ मिलके मास मीडिया और सोसाइटी के जो रिलेशनशिप को एक कॉम्प्लेक्स वेब ऑफ इकोनॉमिक रिलेशनशिप के तरह से इसे बना दिया गया है। नेक्स्ट इज द कल्चरलिस्ट थ्योरी, जो कि 1990s के एरा में डेवलप हुई है, और इस ये एक तरह से इन दोनों पहली वाली थ्योरीज का कॉम्बिनेशन है। सो इट वेरी फाइनली बैलेंसेस, ये कल्चरलिस्ट थ्योरी जो है, सांस्कृतिक सिद्धांत जो है, इसने दोनों पहले वाली थ्योरीज को साथ में लेके अपनी थ्योरी को डिफाइन किया है। इस थ्योरी का मानना है, दिस थ्योरी प्रोजेक्ट्स दैट द ऑडियंस डज नॉट प्ले अ पैसिव रोल। ऐसा नहीं है कि जो ऑडियंस है वो एक पैसिव रोल प्ले करते हैं और चाहे इन मैसेज प्रोडक्शन, इंस्टेड दे एक्टिवली इंटरैक्ट विद मीडिया एंड क्रिएट मीनिंग एज पर देयर ओन कल्चरल एंड सोशल कंटेक्स्ट। सो ये मानना है इस थ्योरी का कि जो भी हमारे दर्शक जो हैं, उनकी निष्क्रिय भूमिका नहीं निभाते हैं वो, उसके बजाय वे मीडिया के साथ सक्रिय रूप से इंटरैक्ट करते हैं और अपनी सांस्कृतिक और सामाजिक संदर्भ के अनुसार अर्थ का सृजन करते हैं। इसका मतलब है कि हमारे सामने कुछ भी अगर रख दिया जाएगा तो वी आर नॉट गोइंग टू टेक इट एज इट इज, राइट? वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड एंड क्रिएट मीनिंग एज पर आर ओन कल्चरल एंड सोशल कंटेक्स्ट। सो कल्चरलिस्ट थ्योरी का मानना है कि वी आर नॉट अ पैसिव रेसिपिएंट, जो ऑडियंस होती है वो पैसिव नहीं होती है, वो एक एक्टिव रोल प्ले करते हैं। अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी, दो फ्यू एलीट्स में एक्सरसाइज देयर कंट्रोल ओवर मीडिया। सिमिलरली ये जो हमारी थ्योरी है, साथ साथ इसका ये भी मानना है कि यस, कुछ ऐसे एलीट्स जरूर हैं, जैसे जिनको हम इकोनॉमिक एलीट या पॉलिटिकल एलीट कहते हैं, जो कि अपना कंट्रोल एक्सरसाइज करते हैं ऑफ मीडिया। दे ओन मीडिया हाउसेस एंड दे ट्राई टू चैनलाइज व्हाट शुड बी शोन टू द पब्लिक एट लार्ज, मगर हमारा पर्सनल पर्सपेक्टिव और एक्सपीरियंस प्ले अ मोर इन्फ्लुएंशियल रोल इन हाउ द ऑडियंस इंटरप्रेट दोज मैसेजेस। बट ये हम पे निर्भर करता है कि हम अपने पर्सपेक्टिव, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से उनके द्वारा दी गए
मैसेजेस को किस तरह से इंटरप्रेट करते हैं। सो बहुत ही बैलेंस्ड वे में हमारी कल्चरलिस्ट थ्योरी जो है वो मास मीडिया और सोसाइटी के रिलेशनशिप को एस्टैब्लिश करने की कोशिश करती है। नाउ व्हाट इज द फंक्शन ऑफ मास मीडिया? हमारी सोसाइटी में मास मीडिया का बहुत बड़ा रोल है। डेमोक्रेसी में तो मास मीडिया को एक बहुत अहम पार्ट माना जाता है। In a society like ours, mass media has an important role to play in fostering democracy and communal harmony. Similarly, in a country like that of India, we have diverse people staying together and usme harmony, communal harmony maintain karne ka bhi kaam uttardayitva hum keh sakte hain mass media ke haathon mein hai. So kya kya hote hain inke function? Sabse pehla information ko disseminate karna aur logo ko sahi baaton ke liye sensitize karna. Ye sabse major function mana jata hai mass media ka ki wo sabhi ko sahi information, validated corrected information ko provide kare aur logo ko jo bhi ghatna ghat rahi है, करंट इवेंट्स जो हो रहे हैं उसके बारे में अवगत कराए। ये सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है मास मीडिया का। अनदर इंपॉर्टेंट फंक्शन, खास करके इन अ कंट्री विच इज सेड टू बी एज वन ऑफ द लार्जेस्ट डेमोक्रेसीज ऑफ द वर्ल्ड, इज पॉलिटिकल अवेयरनेस। सो मास मीडिया काफी हद तक मदद करती है सिटीजन्स को भी टू बी पॉलिटिकली अवेयर ऑफ देयर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स एंड ड्यूटीज। सो बिकॉज ऑफ द मास मीडिया वी नो व्हाट आर राइट्स आर, व्हाट आर ड्यूटीज आर। सो मास मीडिया हमें मदद करती है कि हम अपने कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स और ड्यूटीज के बारे में जानें और समय पड़ने पर उसको एक्सरसाइज भी करें। इन इंडिया मीडिया इज कंसिडर्ड टू बी द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी। सो मीडिया को चौथा स्तंभ माना जाता है किसी भी हमारे लोकतंत्र में। सो ये अनदर इंपॉर्टेंट फंक्शन है मास मीडिया का। Yet another important function is cultural transmission. जैसे हमने देखा कि mass media can function as a link between our past and future. So mass media एक हमारे अतीत और भविष्य के बीच में कड़ी की तरह से काम कर सकता है। वो रोज की खबर रिपोर्ट करते हैं। आने वाले समय में आज की रिपोर्ट की गई खबरें हिस्ट्री बन जाएंगी। They report day-to-day events that will become history tomorrow. We get to know about our background, our cultural background from our past. So हमें पहले की बातों का पता इन्हीं सब खबरों से मिलता है। So they establish a link between our past and future. कनेक्टिंग लिंक बिटवीन पीपल एंड गवर्नमेंट। गवर्नमेंट किस तरह से काम कर रही है, गवर्नमेंट की आईवी स्कीम से क्या लोग खुश हैं, ये काम करना भी, इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन देना मास मीडिया का काम है। गवर्नमेंट यूजेस मीडियम लाइक टेलीविजन एंड सोशल मीडिया टू कम्युनिकेट अबाउट वेरियस वेलफेयर स्कीम्स, इंफॉर्मेशन अबाउट वेरियस प्रोजेक्ट्स एंड इवन थिंग्स हैपनिंग इन द पार्लियामेंट। आप लोगों ने देखा होगा जब पार्लियामेंट सेशन में रहता है तो यू कैन इवन वॉच द प्रोसीडिंग्स, हाउ थिंग्स हैपन इन पार्लियामेंट। सो मीडिया सर्व्स एज अ लिंक बिटवीन पीपल, कॉमन पीपल एंड द गवर्नमेंट। अनदर, आज के समय में बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है मास मीडिया एज एन एजेंसी ऑफ सोशलाइजेशन। सो आज के समय के जो भी कम्युनिकेशन हो रहे हैं वो अलग अलग तरह के एप्लीकेशंस पे हो रहे हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर। दे हैव इमर्ज्ड एज एन इफेक्टिव प्लेटफॉर्म फॉर सोशलाइजेशन। सो बिकॉज ऑफ मास मीडिया द इंटायर ग्लोब हैज बिकम अ विलेज एंड वी कैन कम्युनिकेट, इंटरैक्ट विद पीपल अक्रॉस द ग्लोब। सो यहाँ पे मास मीडिया हैज प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। सो अपनी डे टू डे मोनोटोनी को ब्रेक करने के लिए एंटरटेनमेंट का काम भी मास मीडिया करता है। अ रेंज ऑफ मास मीडिया चैनल्स आर देयर फॉर एंटरटेनमेंट दैट ब्रेक्स द मोनोटोनी ऑफ डेली लाइफ। बुक्स, टेलीविजन, फिल्म, सोशल नेटवर्किंग साइट्स, ये अलग अलग तरह के हमारे सोर्सेज हैं जो कि हमें एंटरटेनमेंट या मनोरंजन के लिए मदद करते हैं। So learners, there's a small question, homework question for all of you, which I want all of you to answer after the session gets over in the comments. So we have an assertion based question based on mass media. So mass media is declining its status as an agent of change and development because mass media has somehow become more of a source of entertainment than information. So ye abhikathan aur karan hai. Aapne dekhna hai whether these both are correct and supporting each other, and you have to choose from these options. So we have these options and you have to choose the correct option. Is question ka answer aap mujhe denge in the comments after the session gets over. आज हमने कवर किया है मास मीडिया थ्योरीज। आई होप आप सबको सेशन अच्छा लगा हो। सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। एंड दीज आर दी टाइमिंग्स ऑफ माय फ्री लाइव सेशन ऑन यूट्यूब एंड टेक्स्टबुक ऐप। डू कीप जॉइनिंग ऑल द सेशंस ऑन टाइम एंड कीप प्रिपेयरिंग फॉर योर अपकमिंग एग्जाम्स। अगेन, डू जॉइन माई टेलीग्राम चैनल फॉर ऑल इम्पॉर्टेंट अपडेट्स एंड फॉर एनी सब्सक्रिप्शन बेस्ड कोर्स यू कैन यूज माई फैकल्टी कोड तुलिका आर फॉर एडिशनल 25% डिस्काउंट। सो आई होप यू ऑल एंजॉयड द सेशन. Thanks for watching. Bye-bye.